वॉइस, आज की आवाज। इंदौर में जहां मेट्रो ट्रेन का गांधीनगर क्षेत्र में ट्रायल रन हो चुका है और जल्द ही शहरवासी भी अब मेट्रो ट्रेन में सफर कर सकेंगे, तो वहीं मेट्रो के दूसरे चरण के काम को लेकर भी तेजी देखने को मिल रही है। जहां रीगल तिराहा स्थित पुराने पुलिस मुख्यालय की जमीन पर भी मेट्रो का रूट निकालना है, जिसको लेकर पुलिस उपायुक्त मुख्यालय जगदीश डाबर ने आज रीगल तिराहा के समीप निरीक्षण किया। पुलिस उपायुक्त ने बताया कि मेट्रो प्रोजेक्ट के कार्य को लेकर रीगल तिराहा के समीप पुराने पुलिस मुख्यालय जमीन से अंडरग्राउंड मेट्रो ट्रेन निकालना है, जिसको लेकर उन्होंने आज निरीक्षण किया है, जिसकी रिपोर्ट बनाकर अब संबंधित विभाग में भेज देंगे। इसके बाद मेट्रो प्रोजेक्ट के आगे का कार्य गति पकड़ सकेगा। बता दें कि मेट्रो प्रोजेक्ट के दूसरे चरण के कार्य के लिए रीगल तिराहा के समीप मिट्टी का परीक्षण भी बीते दिनों किया गया है। जैसे कि आप सब लोगों को विदित है कि इंदौर में मेट्रो प्रोजेक्ट चल रहा है और बहुत तेज़ी से उसका काम हो रहा है पूरे शहर में। यहाँ से भी मेट्रो का प्रोजेक्ट आ रहा है और यहाँ पे एक अंडरग्राउंड स्टेशन बनना है। तो उसमें ये जैसा जहाँ पर हम लोग खड़े हैं, ये हमारा पुराना DIG ऑफिस है और अभी भी यहाँ पे 3-4 DCP साहब लोग बैठते हैं। तो उसी का मेट्रो प्रोजेक्ट के जो इंजीनियर्स हैं उनके साथ हम लोग देख रहे हैं कि पुलिस की कहाँ कहाँ बिल्डिंग और ज़मीन आ रही है और उसको किस तरह से हमको आगे इम्प्लीमेंट कराना है। तो उसी को लेके आज ये दौरा कर रहे हैं हम लोग और देख रहे हैं कि और भी जैसे मल्हारगंज थाना भी आ रहा है हमारा, तो विजयनगर थाने के वहाँ भी हमको निरीक्षण करना है और पलाशिया पे भी हमारी कुछ बिल्डिंग्स आ रही है मेट्रो प्रोजेक्ट में, तो उसको किस तरह से करना है उसी को लेके आज ये निरीक्षण कर रहे हैं। सर अभी आगे और क्या अपडेट रहेगी कि आज का निरीक्षण तो आपका हो गया है? हाँ, इसके बाद हम लोग एक रिपोर्ट पुलिस मुख्यालय भेजेंगे और जो नियमानुसार जो कार्रवाई है वो होगी। सर कितना समय लगभग? अब मैं समय नहीं बता सकता, जल्दी से जल्दी होगा। सर बिल्डिंग भी आ रहा है, बड़ा बिल्डिंग है, पुराना नहीं, ये है, बिल्डिंग नहीं आ रहा है, ये खाली थोड़ी सी 39 मीटर ज़मीन आ रही है। वहाँ पे अंडरग्राउंड स्टेशन बनना है। सर सॉइल परीक्षण भी हुआ था अभी बीते समय यहाँ पर, उसकी किसी तरह की कोई अपडेट आई है? सॉइल परीक्षण की जानकारी मुझे